दोस्तों ये नॉर्थ कोरिया है। ये जो मनाज़िर आप देख रहे हैं ये नॉर्थ कोरिया में ज़लज़ले के बाद के मनाज़िर हैं। दोस्तों ये जो हर तरफ तबाहकुन मनाज़िर आप देख रहे हैं ये नॉर्थ कोरिया में अर्थक्वेक के बाद के मनाज़िर हैं। दोस्तों जहाँ पे अर्थक्वेक ने ऐसी तबाही मचा दी जो कि नाकाबिले गुफ्तार है। दोस्तों आखिर में आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।